Hi everyone, welcome to VRC with Gaurav. In this video, we are taking a look at the summary questions which came in the third slot of CAT 2022. Okay, trying to put in all VA questions in one video would have made the video very long and a bit unwieldy for you to go through. That is why I've split the video. In this one, we are going to do only summary questions. There will be another one where we'll take a look at the paragemble questions and also the fill in the blank. Okay, so without delay, let's dive in and solve some summary questions. Coming to the first question, and these are the options. Of course, I'll be putting in the timestamp wherein each of the questions, kaun se time pe aata hai, aapko mil jayega. You can simply click on those timestamps, solve the questions yourself, and also check out the explanation at your own pace. Theek hai. So going with this first paragraph, instead of walking you line by line through it, that is what literally every other person on this platform has been doing. So what I would like to do is give you context for this paragraph. In the sense, let's say that you are a fashion designer in Mumbai. Okay. In India, let us say, for that matter. Okay. Aap apne kaam ke dauran, you are looking around the world, how people dress, how they look like, what's their style of dressing, blah, blah, blah. You come across a very old community in Brazil, let us say. Okay. And you end up liking a lot the way they dress, the kind of clothes that they make for themselves, men, women, how they are dressing in. Okay. So you get inspired by that. You take a look at their styles. You take a look at their clothes. Okay. Aur wo aap apne kaam mein must copy paste kar dete ho. Theek hai? You design clothes in a way which strongly resemble the way this particular community in Brazil is clothing themselves, the kind of fabrics that they used, or maybe the way they manufacture their clothes and all. You copy those designs and you send it for mass production. Or aap market mein bindas bech rahe ho. What about the community in Brazil? Are they getting credit or compensation? Nah, nah, nah. Basically, aapne unse unki style chor li without due permission aur kaam to laga diya, usse aap profit kama rahe ho. And at the same time, dur dur tak na koi credit diya ja raha hai us community ko regarding the designs that you have made, nor are you giving them any kind of financial compensation. This is what Thompson Blanchard is saying in this paragraph. Ek zamana tha when a designer would, you know, take a lot of time and effort to research the history and traditions of different cultures around the world. Yaar koi ek particular design hai, koi particular item hai. So a lot of care and respect would be given to its history, to its tradition, to the community which is making that. एंड उसके बाद में फिर ठीक है, आप शायद उसको कुछ एलिमेंट्स से इंस्पायर होकर अपने डिजाइन में डालते. बट नो, अब तो जब से इंटरनेट आ गया है, जब से सोशल मीडिया आ चुकी है, आप बिंदास इमेजेस, आप बिंदास डिजाइन चोरते हो और बढ़िया प्रॉफिट कमाते हो उससे. रही बात क्रेडिट देने की, कॉम्पेंसेशन देने की, टू द ओरिजिनल कम्युनिटीज, टू द ओरिजिनल मेकर्स, यू आर लाइक, हट, इतनी मेहनत कौन करेगा? सो पीपल आर नॉट डूइंग दैट. एंड थॉमसन ब्लैंचार्ड इज वेरी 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 अनहैप्पी अबाउट. ठीक है, ही इज सेइंग कि कितनी गलत बात है, आपने ऐसा नहीं करना चाहिए. ठीक है, दैट पार्ट इज एक्सप्लिसिटली नोवेयर रिटन कि ऐसा मत करो. बट ऑफ कोर्स द टोन दैट ही हैज यूज्ड थ्रू आउट दिस पैराग्राफ, स्ट्रॉन्ग हिंट ऑफ डिसअप्रूवल कमिंग आउट. ठीक है, सो वी विल ट्राई टू फाइंड एन ऑप्शन विच प्रॉपरली कन्वेज दिस डिसअप्रूवल कमिंग फ्रॉम दिस डिजाइन, फ्रॉम दिस क्यूरेटर. ठीक है, चलो. ऑप्शन ए, copying an embroidery design or pattern of textile, theek hai, from native communities who own them is tantamount to stealing. Tantamount matlab amounts to stealing. Ek prakar se thoda sa yahan par doubt aa gaya. Stealing is too strong a word. Theek hai, unse aap inspire hoke unke design copy paste karke profit kar rahe ho. Technically aapne unse kuch chiraya nahi na. When do we use the word stealing? We use when we actually grab something material jo ki samne wale ka hai. You grab it from them and you run away with it. In a way, it's a loss-making scenario that samne wala person has lost it, you have gained. So technically, stealing nahi ho raha hai when it comes to, you know, copying somebody's designs. But theek hai, let's go ahead. Let's see what is said later on. And they need to be compensated. This is where the option falters. Why? Kyunki kahi par bhi Thompson Blanchard is not saying ki unko paise do. He is simply ruining the fact. He is simply sad about the occurrence ki na credit diya ja raha hai na compensation diya ja raha hai, ye kya taur tarika hai bhai kaam. But nowhere is he implying ki jao unko paise do. Okay,
थोड़ा सा डिफरेंस है, एंड ऑफ कोर्स द वर्ड स्टीलिंग इज नॉट ओके, तो इस ऑप्शन को हम ठीक है आउटराइट रिजेक्ट नहीं करेंगे, बट देर आर अ कपल ऑफ रियली बैड रेड फ्लैग्स हियर, तो स्ट्रॉन्ग ग्राउंड्स फॉर रिजेक्शन वी हैव. एनी वे लेट्स गो टू बी, विच इज वेरी वेरी हॉरेबल, वी कैन रिजेक्ट बी स्ट्रेट आउट. वाई सो? इट सेज कि मीडिया ने एनकरेज किया है मास प्रोडक्शन. हेल नो, ये कहाँ से लाया? पजल लिंक. वॉट वी हैव एट मैक्स इज कि जब से सोशल मीडिया आया है तब से ये कॉपी पेस्टिंग वाले जो काम कर रहे हैं कुछ डिजाइनर्स, इधर से उठा के उधर बेच दो वगैरह वगैरह, वो सोशल मीडिया के टाइम से बढ़ चुका है. नाउ वेदर मीडिया इज एनकरेजिंग मास प्रोडक्शन, वेर वेदर मीडिया इज डूइंग ऑल दिस, नहीं लिखा है. तो द ऑप्शन फॉल्टर्स इन द वेरी फर्स्ट हाफ इटसेल्फ. सेकेंडली, हॉरिबल जनरलाइजेशन हैपनिंग टू वेज. मीडिया इज नॉट द सेम एज सोशल मीडिया, टू टू डिफरेंट थिंग्स. ठीक है, बिकॉज मीडिया में आपके ओल्ड स्कूल न्यूज चैनल्स, न्यूज पेपर्स भी आ जाते हैं, बट सोशल मीडिया मतलब फेसबुक, इंस्टा, x.com वगैरह वगैरह. एंड सेकेंडली, अगेन मास प्रोडक्शन. मास प्रोडक्शन तो कितनी सारी चीजों का होता है. ओके, इट कैन बी योर क्लोथ्स, इट कैन बी व्हीकल्स, ऑटोमोबाइल्स, योर इवन इवन योर फर्नीचर, वॉट एवर. यहाँ पर लेकिन जो भी बातचीत हो रही है पैराग्राफ में, स्पेसिफिकली विद रिस्पेक्ट टू क्लोथ्स चल रहा है. सो बिकॉज ऑफ दिस टू रीजन, हॉरिबल जनरलाइजेशन इज बी, अ रॉन्ग कॉजल लिंक एज वेल. बाय बाय. सी, टेकिंग फैशन आइडियाज फ्रॉम एनी कल्चरल ग्रुप, ओके, विदाउट देयर कॉन्सेंट. बहुत बढ़िया. बिना परमिशन के आपने किसी ग्रुप से फैशन आइडिया ले लिया इज अ फॉर्म ऑफ अप्रोप्रिएशन. ऑसम ऑसम वर्डिंग. विदाउट गिविंग ड्यू क्रेडिट, कॉम्पेंसेशन और रिस्पेक्ट. बहुत बढ़िया ऑप्शन है. यहाँ पर द ओनली थिंग दैट इज रिक्वायर्ड फॉर यू इज टू नो द मीनिंग ऑफ द वर्ड अप्रोप्रिएशन. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज डोंट कंफ्यूज दिस वर्ड विद अप्रोप्रिएट. ठीक है, अप्रोप्रिएट इज एन एडजेक्टिव जिसका बहुत पॉजिटिव मीनिंग है. इट मीन्स ठीक रहना, कोई चीज जचना. ओके, वेरी वेरी कॉमन वर्ड, यू मस्ट नो द मीनिंग ऑफ दिस. अप्रोप्रिएशन हैज नथिंग टू डू विद अप्रोप्रिएट. अप्रोप्रिएशन मतलब वेर इन यू बोरो, वेर इन यू कॉपी समथिंग फ्रॉम समबडी और खुद का बना लेते हो. कॉपी एंड मेक इट योर ओन, दैट इज कॉल्ड एज अप्रोप्रिएशन. ठीक है, स्टीलिंग से थोड़ा डिफरेंट है इन द सेंस, जैसे मैंने बताया था, स्टीलिंग में यू एक्चुअली ग्रैब समथिंग मटेरियलिस्टिक एंड डिप्राइव सामने वाला ऑफ इट एंड यू रन अवे. बट इन अप्रोप्रिएशन इट्स लाइक जो इस सिचुएशन में हो रहा है पैराग्राफ में, वेर इन यू लुक एट समबडी स्टाइल ऑफ ड्रेसिंग, पसंद आया, यू कॉपी पेस्टेड एंड यू स्टार्ट सेलिंग. डिड यू गो एंड ग्रैब दैट डिजाइन? डिड यू गो एंड ग्रैब दैट क्लोथ्स फ्रॉम सामने वाले का, यू नो, ऑफ हिज बॉडी? नो, यू डिडंट डू दैट. तो दिस इज वेर स्टीलिंग एंड अप्रोप्रिएशन आर डिफरेंट फ्रॉम. देर आर डिफरेंट टर्म्स विच फीचर हियर एंड देयर, लाइक कल्चरल अप्रोप्रिएशन, जो कि यहाँ पर एक फोकस है. वेरी स्टैंडर्ड टर्म, आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड दैट यू गो एंड गूगल इट. उसमें से आपके आइडिया थोड़ी सी और क्लियर हो जाएगी. आसान भाषा में इसका मीनिंग जो मैंने आपको बताया वही है, कॉपी एंड मेक समथिंग योर ओन विदाउट ड्यू परमिशन उस इंसान की जिससे आपने ये उठाया है. एंड यस, दैट इज व्हाट इज हैपनिंग. सैमसन ब्लैनचार्ड इज सेइंग कि आप किसी कल्चर के कपड़े देखते हो एंड यू आर लाइक, चलो चलो कॉपी पेस्ट, लेट्स मास प्रोड्यूस इट, आई विल अर्न सम रियली गुड मनी. नॉट कूल ब्रो. ठीक है, यस, ऑप्शन सी इज रियली सॉलिड, वेरी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट फॉर द आंसर. डी देख लेते हैं फिर भी. कल्चरल कोलैबोरेशन इज द नीड ऑफ द आवर. भाई साहब, ये कहा बोला है कि आप जाके कोलैबोरेशन करो उस इंसान से जिसके डिजाइन से आप इंस्पायर्ड हो. नो नो नो, दिस इज अ टोटली एलियन कॉन्सेप्ट टू द पैराग्राफ, इमीडिएटली थ्रोन आउट. कंपेयर सी एंड ए, वेर इन यू हैव स्ट्रॉन्ग रेड फ्लैग्स इन ए, इमीडिएटली ए भी आप फेंक सकते हो उठा के. थर्ड ऑप्शन बिकम्स द आंसर. ठीक है, तो दिस इज हाउ थर्ड ऑप्शन इज द आंसर. इफ एनी डाउट प्लीज ड्रॉप देम इन द कॉमेंट सेक्शन. ओके, लेट्स गो टू द सेकेंड क्वेश्चन. द स्लाइटली ट्रिकी क्वेश्चन ओवर हियर. ठीक है, इसके अंदर में एक वर्ड है जो आपको पता होना चाहिए उसका मीनिंग. अगर नहीं पता रहता है तो देन योर जॉब इज मेड रियली डिफिकल्ट. दिस पैटर्न आई एम गेटिंग टू सी फॉर द पास्ट 1-2 ईयर्स एटलीस्ट, कि कैट में समरी क्वेश्चन में ना थोड़ा सा वोकैबुलरी का खेल आ गया है. अर्लियर दे यूज टू बी रियली स्मूद एंड प्रिटी इन द सेंस, जिस तरह आरसी पैसेज में यू डोंट नीड अ लॉट ऑफ फैंसी वोकैबुलरी टू क्रैक देम, इन समरी ऑल्सो बहुत टाइम तक ऐसा ट्रेंड था. विदाउट फैंसी वोकैब यू आर एबल टू यू नो क्रैक द क्वेश्चन. बट अब ऐसे पैराग्राफ्स ये लोग देने लगे
जहाँ पे यू नीड टू अंडरस्टैंड मीनिंग ऑफ सम पर्टिकुलर वर्ड्स विच माइट नॉट बी एवरी डे इन यूजेज. इन दिस केस द वर्ड इज एक्लेजियास्टिक. एक्लेजियास्टिकल का मीनिंग क्या होता है? इट इज दिस रिलेटेड टू यू नो रिलीजियस ट्रेडिशन, रिलीजियस टास्क. इट इज समथिंग रिलेटेड टू रिलीजियस टास्क या फिर रिलीजियन से कुछ तो लेन देन है. ओके, नाउ कमिंग टू द पैराग्राफ, व्हाट इज सेड हियर कि अल्फाबेट हमारे पास में है ए टू जेड, ठीक है, ओके. और एक अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है अगेन विच इज ए टू जेड. बट अल्फाबेटिकल ऑर्डर मतलब आप किताबें देखो, आप लाइब्रेरीज में जाओ, आप कैटलॉग्स देखो किसी भी चीज का, वहां पे थिंग्स आर अरेंज इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर लाइक दिस. इवन इन योर स्कूल्स एंड कॉलेजेस पीपल आर गिवन देयर रोल नंबर्स बेस्ड ऑन द फर्स्ट अल्फाबेट ऑफ देयर सरनेम, ऑफ देयर लास्ट नेम और मे बी द फर्स्ट नेम, ठीक है, डिपेंड्स ऑन कॉलेज टू कॉलेज, बट ऐसा होता है. तो पैराग्राफ क्या बोलता है कि भैया देखो अल्फाबेट तो आ गया था हमारे पास में, वेर इन वी आर यूजिंग ए बी सी ऑल दीज अल्फाबेट्स इन मेकिंग वर्ड्स, ठीक है, ये चीज तो चल रही थी, नो प्रॉब्लम इन दैट. लेकिन गड़बड़ कहाँ पे है? वेन इट कम्स टू फॉलोइंग द अल्फाबेटिकल ऑर्डर, ट्राइंग टू लिस्ट डाउन थिंग्स, ट्राइंग टू अरेंज थिंग्स इन दिस मैनर कि ए मतलब पहला, बी मतलब दूसरा, सो ऑन सो फोर्थ, इस तरीके से. तो दिस केम इन वेरी लेट. वाई? बिकॉज ऑफ रिस्पेक्ट, बिकॉज ऑफ रिस्पेक्ट फॉर रिलीजियस ट्रेडिशन. मतलब कि अगर आप एक स्कॉलर हो और आप कोशिश कर रहे हो टू कैटेगराइज वॉट एवर वर्क यू हैव, वॉट एवर बुक्स टेक्स्ट यू हैव, तो आपकी इच्छा रहती हुए भी कि यार मुझे ना ए बी सी डी वाला अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करना है, यू आर नॉट एबल टू डू दैट और यू रिफ्रेंड, यू आर रिलेक्टेंट टू डू दैट बिकॉज आउट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर रिलीजियस ट्रेडिशन. तो बिकॉज ऑफ दिस रिलीजियस ट्रेडिशन स्कॉलर्स वर रिलेक्टेंट टू कैटेगराइज थिंग्स अकॉर्डिंग टू द अल्फाबेटिकल ऑर्डर. बट बिकॉज अगर आपने अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो किया तो इसका मतलब जो चर्च ने ऑर्डर दिया है आपको, मे बी इट वॉज समथिंग एल्स, तो आपने उसको रिजेक्ट कर दिया. चर्च इज सेइंग कि नहीं, दैवी ऑर्डर, डिवाइन ऑर्डर जो है क्लासीफाई करने का चीज है, वो ही आपने फॉलो करना है. मे बी दे मस्ट हैव गिवन सम अदर वेज ऑफ कैटेगराइजिंग थिंग्स. तो अगर आप अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करने की कोशिश करते हो तो यू आर रिजेक्टिंग द ऑर्डर गिवन बाय द चर्च. तो इस वजह से थोड़ा दिक्कत हो गया. सो इन यूरोप स्पेसिफिकली इन द मिडल एजेस स्कॉलर्स वर नॉट डूइंग दिस. बट ऑफकोर्स जैसे कि एक सेंटेंस है, परिवर्तन संसार का नियम है, चेंज आना ही था और वो आ गया बहुत बढ़िया तरीके से. वॉट हैपेंड इज दैट इन द टाइम पीरियड ऑफ रेनेसांस, एंशियंट ग्रीक एंड रोमन क्लासिक्स केम आउट, अ लॉट ऑफ गुड मटेरियल स्टार्टेड कमिंग आउट. उसको आप कंपाइल करना है, ठीक से ऑर्डर में लगाना है, तो ऑफकोर्स यू विल नीड एफिशियंट बेटर मैनर्स ऑफ डूइंग दैट ना. सो एज अ रिजल्ट, बिकॉज पीपल नीडेड मोर एंड बेटर एफिशियंट वेज ऑफ ऑर्डरिंग क्लासीफाइंग थिंग्स, तो फिर तब ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर बाजी मार के ऊपर आ गया. एंड ऑर्डर द डिवाइन ऑर्डर गिवन बाय चर्च, इट वॉज नाउ इग्नोर्ड और नॉट गिवन, यू नो, भाव नहीं दिया गया. तो फर्स्ट पैराग्राफ इज गिविंग यू अ वेरी शॉर्ट स्टोरी में अबाउट द इमर्जेंस ऑफ अल्फाबेटिकल ऑर्डर. अल्फाबेट तो यूज हो रहे थे वर्ड्स बनाने के लिए, ए बी सी डी से लेकर जेड तक आप अल्फाबेट्स यूज करके बनाते जाओ वर्ड्स, बट सीक्वेंस में चीजों को सजाना अकॉर्डिंग टू दिस अल्फाबेटिकल ऑर्डर, दैट टुक टाइम टू हैपन. एंड उसके लिए प्राइम प्राइम रीजन क्या था? तो प्राइम रीजन था उसका रिलीजियस रीजन, एक्लेसियास्टिकल ट्रेडिशन, रिलीजियस ट्रेडिशन. ओके, तो ये दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है. अल्फाबेटिकल ऑर्डर टुक टाइम टू you know get adopted. secondly the reason, what was the reason? religious tradition. theek hai, dekhte hain. first option, unlike the alphabet, once the effectiveness of alphabetic sequence it became clear to scholars and administrators, its use became widespread. wait a minute, kuch gadbad chal rahi hai, right? kya gadbad hai bhaiya? religious tradition ki wajah se kaha gaya, the delay which happened in adoption of alphabetical order, वो तो बात बोली ही नहीं है. ऑप्शन ए ने तो बिल्कुल चर्च को गेम के बाहर ही कर दिया, ऐसा थोड़ी चलेगा. मेजर मेजर पीस ऑफ द रीजन फॉर द डिले इन एडॉप्शन इज मिसिंग हियर. वी विल नॉट सिलेक्ट सच अ हाफ बेक्ड ऑप्शन.
सेकेंड ऑप्शन, अल्फाबेटिक ऑर्डर टुक सेवरल सेंचुरीज टू गेन कॉमन करेंसी। नाउ करेंसी को लिटरली नहीं लेना है, पैसे की बात नहीं कर रहे हैं हम, कॉमन करेंसी मतलब बीइंग एडॉप्टेड वर्ल्ड वाइड, बीइंग एडॉप्टेड बाय ऑलमोस्ट एवरीबॉडी, समथिंग बिकमिंग वेरी कॉमन। तो इस चीज को बहुत टाइम लगा, डेफिनेटली सेवरल सेंचुरीज। यू आर गिवन ओवर हियर मिडल एजेस, यू आर ऑल्सो गिवन 16-17 सेंचुरी टाइम पीरियड हियर। तो हाँ जी, बहुत सदियां लग गई ये काम के लिए टू अडॉप्ट अल्फाबेटिकल ऑर्डर। क्यों? क्योंकि रिलीजियस बिलीव्स के वजह से। बहुत बढ़िया ऑप्शन। साथ ही साथ एंड बोलकर इंपॉर्टेंट इन्फो दे रहा है, एंड अ लैक ऑफ एप्रिसिएशन रिगार्डिंग इट्स इफेक्टिवनेस इन द ऑर्डरिंग ऑफ थिंग्स। दिस इज ऑल्सो अप्रोप्रिएट कि जो चर्च था इट वॉज नॉट अप्रिशिएटिंग अल्फाबेटिकल ऑर्डर का इफेक्टिवनेस ना, इट वॉज कहीं ना कहीं स्टिल फिक्सेटेड ऑन सम ओल्ड स्कूल डिवाइन ऑर्डर, जिसकी वजह से उसने बाकी सब लोगों के लिए सिचुएशन दिक्कत में डाल दी थी। तो येस, देर वॉज अ लैक ऑफ एप्रिसिएशन फॉर अल्फाबेटिकल ऑर्डर, उसके वजह से डिले होते गए। एक्सेलेंट एक्सेलेंट ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन बी, इसको हम सिलेक्ट कर सकते हैं बहुत खुशी से। फिर भी देख लेंगे थर्ड ऑप्शन क्या कहता है। थर्ड ऑप्शन इज सेइंग देर वॉज अ बैन ऑन द यूज ऑफ अल्फाबेटिकल ऑर्डर बाय स्कॉलर्स, रादर अल्फाबेटिकल ऑर्डर क्या ऑफ एनी फॉर्म ऑफ कैटेगराइजेशन, ओनली एंड ओनली द डिवाइन ऑर्डर वॉज अलाउड। ये थोड़ा गलत हो गया, इन द सेंस एक्सप्लिसिटली बैन है क्या कोई भी प्रकार के ऑर्डर पे फॉलो करने का? नहीं, इट्स जस्ट दैट कि आपने डिवाइन ऑर्डर छोड़कर कोई और तरीका यूज किया तो इट वुड बी सीन एज इंसल्ट टू द चर्च, इंसल्ट टू द रिलीजियस ट्रेडिशन। तो देर वॉज नो मेंशन, देर इज नो मेंशन ऑफ आउटराइट बैन, नहीं बाबा, तो आउट। एंड डी, वेरी रिडिक्युलस, कुछ तो वियर्ड बातें कर रहा है ये, कि एडॉप्शन ऑफ रिटन अल्फाबेट वॉज इजिली अकॉम्प्लिश बट अल्फाबेटिकल ऑर्डर, अल्फाबेटिक सीक्वेंस यूज करने के लिए सदिया लग। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक तो जो फर्स्ट हाफ है इस ऑप्शन का, एडॉप्शन ऑफ रिटन अल्फाबेट बहुत इजीली अकम्प्लिश हो गया था, ऐसा कहीं भी नहीं दिया। ओके, व्हाट वी हैव बीन गिवन इज कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करने में दिक्कत थी, अल्फाबेट्स ए टू जेड एडॉप्ट करने में समय, यू नो, वर्ड्स बनाने में कितना समय लगा, दैट वी हैव नो आइडिया। एंड सेकेंडली, लेट दिस डिस्कशन बी असाइड, वेयर इज द ब्लेम फॉर द डिले ऑन द चर्च? नो वेयर प्रेजेंट। रिलीजियस ट्रेडिशन की वजह से डिले हुआ, दैट इज एबसेंट कंप्लीटली, तो बाय बाय। ठीक है, तो दिस इज हाउ यू डिप्लॉय ऑप्शन एलिमिनेशन एंड अराइव एट द राइट आंसर। ठीक है, इफ एनी डाउट्स स्टिल प्लीज ड्रॉप देम इन द कॉमेंट सेक्शन। लास्ट क्वेश्चन, शुरुआत में मैं कह देता हूं, बिल्कुल बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन नहीं बनाया है। Whoever made this, I would like to very politely disagree with the quality of this question. Horrible. Why? क्योंकि जिस तरीके से ऑप्शन बनाए गए हैं, जो लिमिटेड इंफॉर्मेशन प्रेजेंट है पैराग्राफ में, दे आर नॉट इन सिंक विथ ईच अदर। यू कैन अराइव एट द राइट आंसर ओनली एंड ओनली इफ यू नो सर्टन टर्म्स का मीनिंग एक्चुअली क्या है एंड वॉट एग्जैक्टली द सिचुएशन इन यूएसए टूडे इज। तो वॉट नॉलेज यू रिक्वायर बिफोर हैंड इन ऑर्डर टू क्रैक दिस क्वेश्चन इज कि वॉट एग्जैक्टली इज कैंसल कल्चर। कैंसल कल्चर इज नथिंग बट यू नो बॉयकॉटिंग सम, कि क्या होता है ना, कुछ क्राउड को, कुछ पब्लिक को कुछ चीज पसंद नहीं आई, समझो, इफ दे थिंक कि समबड़ी हैज स्टेप्ड आउट ऑफ लिमिट्स, इफ समबड़ी हैज डन समथिंग अनएक्सेप्टेबल, तो जल्दी इसको बॉयकॉट करो, इसकी कोई चीज सुनना नहीं, इस इंसान की कोई बात मानना नहीं, लेट्स ब्लॉक दैट पर्सन, लेट्स डिफेम दैट पर्सन, ऑल दैट इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस कैंसल कल्चर। ओके, बॉयकॉट समबड़ी और समथिंग। अब प्रॉब्लम इसमें ये है, रॉवन एटकिंसन, वेरी फेमस गाय, वेरी वेरी फेमस, कौन है ये? मिस्टर बीन। ओके, आई होप एवरीबडी नोज हु मिस्टर बीन इज, दिस इज दैट गाय, रियल लाइफ नेम उस इंसान का, वेरी अकम्प्लिश्ड एक्टर, सुपर्ब गाय, ऑफकोर्स ही इज अ कॉमेडियन, मिस्टर बीन इज अ फनी थिंग। तो वॉट इज मिस्टर बीन इज सेइंग कि देखो यार, जॉब ऑफ कॉमेडी इज टू ऑफेंड, इट शुड हैव द पोटेंशियल टू ऑफेंड समबडी, एवरी जोक इज गोइंग टू हर्ट समबडी कहीं ना कहीं, एवरी जोक हैज अ विक्टिम, यही तो जोक है, डेफिनेशन जोक ऑफ, डेफिनेशन ऑफ अ जोक यही तो होता है। ठीक है, एंड ही इज सेइंग ऑल दिस व्हेन देयर इज अ डिस्कशन गोइंग ऑन अबाउट कैंसल कल्चर। ओके, नाउ हियर द प्रॉब्लम इज दैट कि अनलेस यू नो व्हाट कैंसल कल्चर इज, वी हैव नो आइडिया
वी हैव नो आइडिया वेदर रॉवन एटकिंसन सपोर्ट्स कैंसल कल्चर और इज ही अपोजिंग इट. तो देर इज अ मैसिव क्वेश्चन मार्क कि रॉवन एटकिंसन इज ही अपोजिंग और इज ही सपोर्टिंग कैंसल कल्चर. ये बात मुझे बिल्कुल क्लियर नहीं हुई यहां से एंड आई एम रियली वेरी अनहैप्पी अबाउट. ये क्वेश्चन किस तरीके से बनाया मजा नहीं आया, क्लैरिटी नहीं है 100% कि इज ही अपोजिंग इट और इज ही सपोर्टिंग इट. कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है हमें. बस इतना पता है रॉवन एटकिंसन इज सेइंग कि मुझे ना किसी को भी ऑफेंड करने का फ्रीडम चाहिए. दैट इज द डेफिनेशन ऑफ अ लॉ. ठीक है ठीक है, चलो आगे देखते हैं. देन रॉवन एटकिंसन इज सेइंग समथिंग इन अ वेरी सरकास्टिक टोन. आपने लिटरली अगर ले लिया ना कि हियर ही इज आस्किंग दिस टू क्वेश्चंस, इज ही आस्किंग जेन्युइन क्वेश्चंस, तो नहीं, ये बहुत रेटोरिकल क्वेश्चंस है. इन द सेंस क्या हुआ है, यूएस में नाउ देयर हैज बिकम अ ट्रेडिशन कि जहां पे आप बड़े अमीर लोगों को, वाइट पीपल के ऊपर बेधड़क जोक्स बना सकते हो, बट यू ट्राई टू मॉक, यू ट्राई टू मेक जोक्स अबाउट यू नो लोअर क्लास पीपल, तो इमीडिएटली बहुत ज्यादा आउटरेज हो जाएगा. तो रिगार्डिंग दिस रॉवन एटकिंसन इज सेइंग कि दिस इज सच अ हिपोक्रिटिकल बिहेवियर. व्हाई शुड आई ऑलवेज किक अप, मतलब कि व्हाई शुड आई ऑलवेज मेक अ मॉकरी ऑफ पीपल जो अपर क्लास के हैं, सोसाइटी में ऊपर के लोग हैं. देर आर अ लॉट ऑफ पीपल डाउन इन द सोसाइटी ऑल्सो, डाउन देयर इन द लोअर क्लासेज ऑल्सो, पीपल हु आर एक्सट्रीमली स्मग. स्मग मीनिंग ना खुद को बहुत गॉड समझने वाला, एरोगेंट पीपल, पीपल हु आर वेरी सेल्फ सेटिस्फाइड. इन लोगों की भी तो मैं मजाक उड़ाना चाहिए, डिजर्व टू बी पुल्ड अप. ठीक है, इसमें मिस इंटरप्रिटेशन का बहुत चांस है. पुल्ड अप का मीनिंग क्या होता है, मेक मॉकरी ऑफ. ओके, पुल्ड अप को अगर आप लिटरली लेने जाओगे तो यू विल इमेजिन कि किसी को ऊपर लेना, मतलब कि लोअर डाउन इन सोसाइटी है तो भाई उस इंसान का प्रोग्रेस करा के, इमेंसिपेशन कराओ, उस इंसान को ऊपर लेकर आओ समाज. नो नो, इन दिस केस टू पुल समबडी अप मींस उस इंसान की खिल्ली उड़ाना, मजाक उड़ाना, मेक मॉकरी ऑफ दैट पर्सन. तो रॉवन एटकिंसन इज सेइंग व्हाई शुड आई फोकस, व्हाई शुड आई ऑलवेज मेक अ फन ऑफ ओनली ऊपर के लोग, पीपल हु आर यू नो रैंकिंग इन द अपर एकेलॉन्स ऑफ सोसाइटी. नो, देर आर अ लॉट ऑफ स्टूपिड बैड पीपल लोअर डाउन इन सोसाइटी ऑल्सो बिलोंगिंग टू लोअर क्लासेस. मैं उनकी भी मजाक उड़ाना चाहता हूँ, दे ऑल्सो डिजर्व टू बी मेड फन. राउंडिंग ऑफ दिस डिस्कशन, वॉट डज रॉवन एटकिंसन से कि इन अ प्रॉपर फ्री सोसाइटी यू शुड बी अलाउड टू मेक जोक्स अबाउट एब्सोल्यूटली एनीथिंग. मीनिंग दैट रॉवन एटकिंसन इज सेइंग मैं सबका और सब चीजों का मजाक उड़ाना चाहता हूँ, मुझे प्लीज रेस्ट्रिक्ट मत करो कि आई कैन मेक फन ओनली ऑफ समबडी एक्स नॉट ऑफ वाई. ठीक है, तो मल्टीपल ओपिनियंस कमिंग इन हियर, उनको एक बार फिर से हाईलाइट कर लेते हैं. एवरी जोक हैज अ विक्टिम, जॉब ऑफ कॉमेडी इज टू बी एबल टू ऑफेंड पीपल. ओके, एंड यू शुड बी अलाउड टू मेक जोक्स अबाउट लिटरली एनीथिंग इन द वर्ल्ड, एंड ऑफकोर्स देर आर पीपल लोअर डाउन इन सोसाइटी, ब्ला ब्ला, वो भी. तो लेट्स सी, लेट्स इवैल्यूएट व्हाट द ऑप्शंस आर. उल्टे से जाएंगे इस बार, ऑप्शन डी से देखते हैं. कैंसल कल्चर डज नॉट अंडरस्टैंड द रोल एंड ड्यूटी ऑफ कॉमेडियंस. वेट, व्हाट रोल एंड ड्यूटी ऑफ कॉमेडियंस कहाँ दिए हैं, कहीं भी नहीं. यू ओनली हैव एज फार एज कॉमेडी का जॉब क्या है वो दिया है हमको कि यू शुड बी अलाउड टू मेक अ जोक. यू हैव द डेफिनेशन ऑफ अ जोक गिवन बाय रॉवन एटकिंसन, एंड ऑफ स्टोरी. जॉब ऑफ कॉमेडी दिया है दैट यू शुड बी एबल टू ऑफेंड पीपल, बट जॉब ऑफ कॉमेडी एंड जॉब ऑफ कॉमेडियंस कैन बी टू डिफरेंट थिंग्स. ठीक है, वेरी वेरी डिफरेंट. और इसने मन से यहाँ पर चीजें लिख दी है कि जॉब ऑफ कॉमेडियंस इज टू डिराइड एंड मॉक एवरीवन, वेरी वेरी इनअप्रोप्रिएट, सॉरी सर, बाय बाय. सी, विक्टिम्स ऑफ जोक्स मस्ट नॉट ओनली बी पॉलिटिशियंस एंड रॉयल्टी, मतलब अपर क्लास पीपल, पोजिशन ऑफ पीपल, पावर वाले पीपल, पावरफुल गाइस, बट ऑल्सो एरोगेंट पीपल फ्रॉम लोअर क्लासेस शुड बी मैंशन बाय कॉमेडियंस. एक मिनट, मैंशन का मीनिंग क्या है? मैंशन तो दोनों भी तरीके से हो सकता है, आप पॉजिटिव तरीके से भी किसी के बारे में बात कर सकते हो या फिर निगेटिव भी. रॉवन एटकिंसन इज सेइंग नहीं, देर आर एरोगेंट पीपल इन द लोअर क्लासेज एंड आई वॉन्ट टू मेक फन ऑफ देम.
ही डज नॉट वॉन्ट टू सिंपली मेंशन देयर नेम्स रॉन्ग. एंड अनदर थिंग, दिस सेंटेंस, दिस ऑप्शन सी फिक्सेट्स और ऑब्सेसेस अबाउट ओनली टू क्लासेस, व्हाट, पावरफुल पीपल एंड लोअर क्लास पीपल. बट इज दिस टू क्लासेस ओनली जिसके ऊपर में रोवन एटकिंसन फोकस कर रहा है? नो, ही सेज मुझे सबका मजाक उड़ाना है, एंटायर स्पेक्ट्रम आई वॉन्ट टू कैप्चर. इसका भी कुछ मिडिल क्लास होगा तो मैं उसका भी मजाक उड़ाऊंगा, सबका मजाक उड़ाना है. बट ऑप्शन सी इज नॉट मेंशनिंग दैट ऑल एवरीवन एनीवन, ऐसा कुछ होना चाहिए था. तो सॉरी, बाय बाय. बी, एवरी जोक नीड्स अ विक्टिम. ओके, स्लाइट रेड फ्लैग, मुझे ये वर्ड ठीक नहीं लगा, नीड्स अ विक्टिम. व्हाट वी हैव इज एवरी जोक ऑलरेडी हैज अ विक्टिम, ऑटोमेटिकली होता है. चलो फिर भी ठीक है, जाने दो, आगे देखते. एंड वन नीड्स टू इंक्लूड पीपल फ्रॉम लोअर डाउन इन द सोसाइटी एंड नॉट जस्ट द अपर क्लास. किस चीज में भाई? इन वॉट जॉब, इन वॉट सिनारियो, किस बात में इंक्लूड करें हम लोअर क्लास के लोगों को अलॉन्ग विद अपर क्लास? ये तो बताना ही भूल गया, ऑप्शन बी. ओके, सच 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 फॉल्टी फ्रेमिंग ऑफ द ऑप्शन. किस तरीके से, मतलब किस चीज में इंक्लूड करें? गोइंग ऑन अ ट्रिप, ओके, वेजिंग अ वॉर, किलिंग समबडी? नो, मजाक उड़ाना है, मजाक उड़ाने में नीचे का भी ऊपर का भी सबको इंक्लूड करो. सो दिस इज वेयर ऑप्शन बी फॉल्टर्स. हाफ बेक, वेरी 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 हाफ बेक. आंसर बनता है नेचुरली फर्स्ट ऑप्शन. ऑल जोक्स टारगेट समवन, बहुत बढ़िया कहा दिया है ये, ऑल जोक्स टारगेट समवन. फोर्थ लाइन सी, एवरी जोक हैज अ विक्टिम, मतलब हर जोक किसी ना किसी को टारगेट करता ही है. गुड. एंड आगे क्या? वन शुड बी एबल टू जोक अबाउट एनी वन इन सोसाइटी. अमेजिंग क्लोजिंग रिमार्क, लास्ट लाइन अप्रोप्रिएटली कैप्चर्ड, बहुत बढ़िया. लास्ट पार्ट आई अग्री, थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, इन द सेंस कि ट्राइंग टू मेक फन ऑफ एनी वन इन सोसाइटी, दैट थिंग इज इनकंसिस्टेंट विद कैंसल कल्चर. तो प्रॉब्लम ये है कि पैराग्राफ में तो आपको एक्सप्लेन ही नहीं किया, आपको बताया ही नहीं कि कैंसल कल्चर होता क्या है. अब ये तो हम पता है कि कैंसल कल्चर मतलब बॉयकॉट समबड़ी बिकॉज दैट समबड़ी इज गिविंग आउट ओपिनियन जो आपको पसंद नहीं. आप ऑफेंड हो गए और अब आप चिढ़कर कर रहे हो कि हट हट, इस इंसान को अब हम गिनेंगे नहीं, वी विल बॉयकॉट दिस पर्सन, वी विल डिफेम दिस पर्सन. तो इफ यू नो दिस कॉन्टेक्स्ट, फिर आप ऑप्शन ए मार्क कर सकते हो. बट इफ यू आर समबड़ी कंप्लीटली यू नो इन द डार्क अबाउट कैंसल कल्चर क्या है, तो हाँ जी, ऑप्शन ए आप नहीं मार्क कर सकते अप्रोप्रिएट लॉजिक से. एंड हियर आई हैव यू नो रियली गुड, क्या कहेंगे, सहानुभूति विथ यू, सिंपथी विथ यू, सॉलिडैरिटी इज द वर्ड दैट आई एम लुकिंग फॉर. यस, सॉलिडैरिटी. तो दैट इज वाई इफ यू आस्क माई पर्सनल ओपिनियन हियर, आई एम नॉट नॉट एट ऑल हैप्पी विथ दिस क्वेश्चन. तो हुएवर मेड दिस, प्लीज इग्नोर दिस क्वेश्चन. आप भी अगर एक कैट एस्पायरेंट हो, प्लीज इग्नोर दिस क्वेश्चन, नॉट अ गुड क्वालिटी. अगर आप एक रिपीटर हो, पिछले साल आपका ये सही हो गया था 2022 के कैट में, बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है. बाय गॉड्स ग्रेस, बाय लक, आई ऑल्सो गॉट दिस क्वेश्चन करेक्ट बिकॉज आई वॉज अवेयर ऑफ कैंसल कल्चर. अगर नहीं होता तो मेरा ये क्वेश्चन गया था हाथ से. ठीक है, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग. प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब इफ यू लाइक माई कॉन्टेंट. रीच आउट टू मी रिगार्डिंग एनी क्वेरीज अबाउट एग्जाम प्रेप रिगार्डिंग दिस सेक्शन, मोर देन ग्लैड टू हेल्प यू आउट. टिल देन आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय.